जागेश्वर धाम मान्यता है कि यह पहला मंदिर है जहां लिंग के रूप में शिव पूजन की परंपरा सर्वप्रथम आरंभ हुई। जागेश्वर धाम को उत्तराखंड का 5वां धाम भी कहा जाता है। भगवान शिव की तपस्थली जागेश्वर धाम को 8वां ज्योतिर्लिंग भी माना जाता है। इसे योगेश्वर के नाम से भी जाना जाता है। जागेश्वर धाम का उल्लेख स्कंद पुराण, शिव पुराण और लिंग पुराण में भी मिलता है। जागेश्वर धाम परिसर में 125 मंदिरों का समूह है और ये सारे मंदिर केदारनाथ शैली से बने हुए हैं।